गाइस ना जाने कहां से अंडा वाली चुड़ैल आती हैं और यह क्या हुआ, ये तो डी वाली पीपल में चली गई, लेकिन ये क्या हुआ, ये सारे पीपल तो आपस में घूमने लगी। अब आप कैसे ढूंढेंगे अंडा वाली चुड़ैल वाला पीपल को, तो ध्यान से देखते रहिए। अगर 0.01 सेकंड के लिए आपका फोकस हटा तो आप ये चैलेंज हार जाएंगे और आपका फोकस बिल्कुल गलत माना जाएगा। जिसने भी सही जवाब दिया समझ लेना उसका फोकस 100% सही काम कर रहा है। तो गाइस अब ये सब पीपल तो रुक चुकी हैं, मैं सही जवाब बताऊं इससे पहले जिसे कंफर्म जवाब पता है वह कमेंट करके अपना जवाब बता देंगे। रुक जा बेटा, अभी अगर इस शॉर्ट्स में कोई लड़की डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे प्रभु श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा होगा। तो गाइस आपने अंडा वाली चुड़ैल को ढूंढ लिया, वो थी डी वाले पीपल में।